हाय फ्रेंड्स, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। तो आज मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही फ़ायदेमंद रेसिपी लेके आई हूँ। तो जैसे कि आप सभी को तो पता ही आजकल बहुत वायरल फीवर चल रहा है, जैसे गले में दर्द, बुखार, जुकाम, खांसी। तो इन सभी से बचने के लिए हम घर में ही काढ़ा बना के पी सकते हैं और बहुत आसानी से ठीक हो सकते हैं। और हमें कोई भी चीज़ बाहर से लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, जो हमारे घर में ही बहुत आसानी से अवेलेबल होती है, उन्हीं सब चीज़ों से हम बना सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने एक तेज पत्ता लिया है बड़े साइज़ का, और 7-8 मैंने यहाँ पर काली मिर्ची ली है, उसके दानों को अच्छे से पीस लिया है। और फिर यहाँ पर 2 छोटी इलायची ली है और उसे भी हल्का सा कूट लिया है ताकि उसके दाने बाहर आ जाए। और 2 यहाँ पर लौंग लिया है, और यहाँ पर अजवाइन लिया है आधा चम्मच। और यहाँ पर छोटा सा टुकड़ा अदरक का लिया है और उसे भी अच्छे से कूट लिया है ताकि उसका सारा रस अच्छे से काढ़ा के अंदर आए। और आधा चम्मच यहाँ मेथी के दाने लिए हैं, और आधा चम्मच यहाँ पर सौंफ लिया है, और आधा चम्मच ज़ीरा लिया है। और यहाँ पर छोटा सा टुकड़ा गुड़ का लिया है। इन सभी को ले सकते हैं, अगर 1-2 चीज़ें आपके घर में नहीं है तो उसे स्किप भी कर सकते हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक सॉसपैन लिया है और उसमें 2 गिलास पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैंने 2 गिलास पानी ऐड कर लिया है और इन सभी को हम पानी के अंदर डाल देंगे। और अब गैस जलाते हैं। तो आप देख सकते हैं कि गैस का फ्लेम हमें कितना रखना है, इतने ही फ्लेम पे हम काढ़ा को बनने देंगे। तो यहाँ पर मैंने काढ़ा चढ़ा दिया है और काढ़े को हम इसी तरह पकने देंगे। तो जितने लो फ्लेम पे काढ़ा पकेगा उतना ही हमारे शरीर के लिए बेनिफिट होगा और उतना ही अच्छे से काढ़ा बन के तैयार होएगा। इसीलिए हमें हमेशा काढ़ा लो फ्लेम पे बनाना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि अब पानी में उबाल आना शुरू हो गया है। तो हम पानी को तब तक इसी तरह पकने देंगे काढ़े को, जब तक इसकी क्वांटिटी 1 गिलास ना हो जाए। हमने 2 गिलास पानी ऐड किया था, लेकिन वो जब पक जाएगा अच्छी तरह से तो 1 गिलास ही बचेगा काढ़ा। तो देखिए यहाँ पर काढ़े की क्वांटिटी कम हो गई है, मैं पास से दिखाती हूँ। तो यहाँ पर काढ़ा बन के तैयारी हो गया है। 1-2 मिनट हम और पकाएंगे, फिर मैं आपको निकाल के दिखाऊंगी। तो आप देख सकते हैं कि कलर भी कितना चेंज हो गया है। तो अब मैं निकाल के दिखाती हूँ कि हमने यहाँ पर 2 गिलास पानी ऐड किया था, लेकिन देखिए यहाँ पर 1 ही गिलास पानी बचा है। तो काढ़ा जब भी पकाएं इसी तरीके से पकाएं देर तक और कम फ्लेम पे, ताकि 2 गिलास अगर हम पानी डाल रहे हैं तो वो 1 गिलास बचना चाहिए। गाइज़, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली सभी वीडियोज़ आप सबसे पहले देख सकें। फिर मिलेंगे एक न्यू रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।